मीरा के महल में होली के उत्सव की तैयारियां चल रही हैं। मीरा ने श्याम कुंवर की मनोधारा बदलते हुए उसे भी उत्सव का उत्साह दिलाया। श्याम कुंवर को श्री कृष्ण की वेशभूषा पहनाई गई। मीरा स्वयं बनी राधा और दासियां सखियों के रूप में थीं। होली की पद पदावली का गायन आरंभ हुआ। थोड़ी ही देर में सब जगह रंग की ही फुहार पड़ रही थी। सांवरो होली खेल न जाने, खेल न जाने, खिलाए न जाने। बन से आवे धूम मचावे, बली बुरी नहीं जाने। गोरस के मिस सब रस चाखे, भोर ही आण जगावे। ऐसी रीत पर घर म्हाणे, सांवरो होली खेल न जाने। छैल छबीलो महाराज सांवरिया, दुहाई नंद की न माणे। मीरा के प्रभु गिरधर नागर, तट यमुना के ताणे। मेरो मन न रह गयो ठिकाणे, सांवरो होली खेल न जाने। होली खेलते खेलते मीरा के अंग शिथिल हो गए और नयन स्थिर हो गए। वह भाव राज्य में प्रवेश कर गईं और वे देखती हैं कि वे ब्रज जा रही हैं। आज होली है। शीघ्रता से वे पद बढ़ाए जा रही हैं। श्यामजू के संग होली खेलने के लिए सखियों ने बुलाया है। श्याम सुंदर भी सखाओं के साथ पहुंचते ही होंगे। कहीं राह में ही ना भेंट हो जाए। मैं अकेली हूं और वे बहुत से, कैसे पार पड़ेगी। तभी दाऊ दादा की डफ के साथ कई कंठों से समवेत स्वर सुनाई दिए। होरी खेलन को आयो री नागर नंद कुमार। मीरा चौंक कर एक झाड़ी की ओट में हो गई और देखा सब तो वहां थे उस टोली में, पर एक श्याम न हते। विशाल दादा के सर पर रंग को घड़ा और सबके कंधों पर अबीर गुलाल की झोरी। सब बहुत उत्साह में नाचते गाते फिरकी लेते बढ़ रहे थे। सबके पीठ पे ढाल बंधे थे। वे आगे चले गए तो मीरा ने संतोष की सांस ली और जैसे ही चलने को उद्यत हुई, किसी ने पीछे से आकर मुख पर गुलाल मल दिया। मीरा चौंक कर खींचते हुए बोली, अरे कौन है लंगर? लंगर अर्थात ढीठ। मीरा के महल में रंगीली होली का उत्सव चल रहा है। श्याम कुंवर ने श्याम सुंदर की वेशभूषा पहनी है, मीरा ने राधा रानी की। और मीरा भावावेश में बरसाने की होली के लिए जा रही है कि राह में पीछे से आकर किसी ने मुख पर गुलाल मल दिया। अरे कौन है रे लंगर? मीरा सचमुच खींच गई थी। उधर पहुंचने की जल्दी हो रही थी। वहां किशोरी जू और श्यामजू के साथ होली जो खेलनी थी। और यह कौन आ गया बीच में? मूसर चंद। एकदम पलटी मीरा। देखा तो लालजू दोनों हाथों में गुलाल लिए हंसते खड़े थे। सो लंगर तो मैं हूं सखी। मन ना भरा हो तो एक दो गाली और दे दे। उनको देखकर एक बार तो लाज के मारे पलकें झुक गई मीरा की। फिर होली में लाज को क्या काज है, सोचकर मीरा ने नजर उठाई। मीरा कहने लगी, मैं भी तो को गुलाल लगाए दूं। और मीरा की इस बात पर वे ठठाकर हंस पड़े। अरे होली में कोई पूछकर रंग लगाता है भला? यह होली तो बरजोरी का त्योहार है। जो मैं कह दूं नहीं लगाना, मान जाएगी क्या? वह और जोर से हंसने लगे। तो मीरा ने एक ही क्षण सोचा, पर खीज में झपट कर उन्हीं की झोली से 2 मुट्ठियों में अबीर और गुलाल भरा और इससे पहले कि वे पीछे हटते उनके मुख पर अच्छे से गुलाल मल दिया। बस हाथ में
गुलाल अभी पूरा लगा नहीं था। हाथ नीचे भी न कर पाई थी कि श्याम सुंदर ने मीरा के दोनों हाथ पकड़ लिए और बोले, ठहर, अब मेरी बारी है। थोड़ा खींचातानी हुई तो हाथ तो छुड़ा लिया और मीरा भागी, पर इसी बीच मीरा की ओढ़नी का छोर उनके हाथ में आ गया। मीरा लज्जा से दौड़कर आम के वृक्ष के पीछे छिपकर खड़ी हो गई। ए मीरा, ये ले चुनरी अपनी, मैं इसका क्या करूँगा, उन्होंने कहा। मीरा ने कहा, वहीं धर दो, मैं ले लूँगी। लाज से, धीमे से मीरा ने कहा। लालजू कहते हैं, लेनी है तो आकर ले जा, नहीं तो मैं बरसाने जा रहा हूँ। नहीं, तुम ही यहाँ आकर दे जाओ, मीरा ने विनय की। अच्छा, यह ले पकड़, उन्होंने फिर से कहा। मीरा श्यामजू से बचने के लिए वृक्ष के तने की परिक्रमा सी करने लगी। वे इधर तो मीरा उधर, आखिर झल्ला कर खड़े हो गए। समझ गया, तुझे चुनरी नहीं चाहिए, मुझे देर हो रही है, अभी कोई ना कोई सखा मुझे ढूंढता आता होगा। उन्होंने जैसे ही जाने के लिए पीठ फेरी, मीरा दबे पांव उनका पटका खींच ले गई और भागी। पूरे प्राणों का जोर लगाकर बरसाना की ओर भागी मीरा। ए बंदरिया, ठहर जा, अभी पकड़ता हूँ, ऐसा कहते लालजू मीरा के पीछे दौड़े। जब बरसाना पास आया तो मीरा लाज के मारे सोचने लगी, ऐसे कैसे बिना चुनरी के जाऊं। पहले सोचा कि श्याम सुंदर का दुपट्टा ओढ़ लूं, पर नहीं, यह कैसे हो सकता है। यह तो मैंने किशोरी जू के लिए लिया है, मैं ओढ़ लूंगी तो उन्हें क्या दूंगी। मीरा ने पथ बदला और करुणा के घर की तरफ चली। करुणा एक सखी है, उसी के यहाँ से कोई चुनरी ले लूंगी। पीछे देखा तो कोई ना था। श्याम सुंदर संभवतः अपने सखाओं के साथ दूरी चले गए थे। फिर भी मीरा ने अपनी गति मंद न होने दी। उस छलिए का क्या भरोसा, कुछ ही दूर गया होगा, कौन जाने किस ओर से आ जाए। मीरा इसी उधेड़ बुन में सखी की घर की ओर चल पड़ी। आज के लिए इतना ही, शेष आगे।